Your life. It is not just this neat little issue you can put into a box. Mental health is something we need to talk about. We need to take the stigma away from it. So let's raise awareness. Hi friends, aap sabhi ko humara pyar bhara namaskar. I'm Sanskriti Verma. And I'm Alia Hussain. Welcome back to our favorite show, Jazz Junior. Jazz Junior. Oh. Hi friends, how are you? अब तो आपके एग्जाम खत्म हो ही गए होंगे। I hope you are happy और मस्ती में। कहाँ दी मेरी एग्जाम के बाद न्यू सेशन की क्लास भी शुरू हो गई है। कहाँ मजा आ रहा है। कुछ दिन पहले एग्जाम शुरू हुए थे और उनका बर्डन था। अब न्यू कोर्स आ गया उनका है। मैं तो टेंशन में आ गई हूँ। अरे आलिया, टेंशन किस बात की? न्यू क्लास मतलब न्यू फ्रेंड्स। मुझे तो बहुत मजा आता था। अरे आलिया, अगर तुम्हें टेंशन है तो हम श्वेता दी से कहते हैं कि आज हमें वो टेंशन से रिलेटेड ही एक्सरसाइजेस सिखाएं, ताकि हम अपनी टेंशन रिलीज कर पाएं। वाओ दी, आपने तो प्रॉब्लम का सलूशन ही निकाल दिया। एरोबिक्स करने से हमारी बॉडी में एनर्जी आ जाती है, मेंटल हेल्थ के साथ साथ फिजिकल हेल्थ भी आ जाती है। फ्रेंड्स, फिटनेस इज नॉट अबाउट बीइंग बेटर देन एनीवन एल्स, इट इज अबाउट योरसेल्फ। डू इट फॉर योरसेल्फ, that should be your fitness mantra. A fit body, calm mind is very important for education. So let's welcome Shweta di and junior friends jo aaj hame exercises sikhayengi. Good morning everyone. So you and I have become fitness buddies now. We have come a long way in this fitness journey, and my much love to you all for staying with us. थैंक यू सो मच। मैं आपकी फिटनेस इंस्ट्रक्टर श्वेता श्रीवास्तव आपका फिर से स्वागत करती हूँ इस नए एपिसोड में। आज मैं आपके लिए कुछ नई तरीके की एक्सरसाइजेज लेके आई हूँ, विच आई विल इंट्रोड्यूस। स्टे विद अस एंड आई एम 100% श्योर यू विल गेट वेरी गुड रिजल्ट्स। लेट्स बिगिन बाय जॉगिंग ऑन द स्पॉट एंड वार्म अप आवर बॉडी टू गेट अवर हार्ट रेट अप एंड स्टार्ट द सेशन। The first exercise which we will do today is on the floor, sitting upright and scoop by your hands. This is a very good exercise for your abdominal muscles and strengthening your spine. Second exercise which we will do today is mountain runner. Mountain runner is very good exercise for your abs, your core, your flexibility and your strength. Third exercise which we will do today is open your leg and side to side stretch, which is very good exercise for your obliques. Fourth exercise which we will do today is jumping jack on the floor. This works for your whole body.
I would like you all to do all these exercises all together to get the best results. Let's cool down on the floor itself. Thank you so much for staying with us and watching this episode. I hope you get the best result out of all the exercises which we do. And see you next week with same energy and same enthusiasm. Thank you so much. Thank you so much, Shweta Di and Afreen and Anvita. Aapne hame aur humare friends ko itni achhi achhi exercises sikhayi. Thanks a lot. Thank you so much. डिप्रेशन यानी अवसाद सिर्फ युवाओं की समस्या नहीं है, बच्चे भी इसका शिकार हो सकते हैं और इसका आसानी से पता लगाना भी मुश्किल है। बच्चों की मेंटल हेल्थ का पता लगाना इसलिए भी मुश्किल है क्योंकि ना तो वो इस परेशानी को खुद समझ पाते हैं, ना ही किसी से कह पाते हैं। तो आज इसी टॉपिक पर बात करने के लिए हम अपने शो पे अपने एक्सपर्ट्स को बुला रहे हैं। सो लेट्स वेलकम डॉक्टर राजेश सागर, हु इज द प्रोफेसर ऑफ साइकियाट्री एम्स दिल्ली। वेलकम टू आवर शो सर। Namaskar. Thank you. Please have a seat, sir. Thank you. Let's also welcome Ms. Aditi Bharadwaj from SLS DAV Public School, Delhi. Thank you. Welcome to our show, ma'am. Please have a seat. तो अपने शो को शुरू करने से पहले देख लेते हैं शॉर्ट फिल्म। For you, what are the common mental health problems? Common problems, when we say with regard to mental health problems, psychiatric problem, mainly it's anxiety, it can be depression, which you talked about that earlier, and also sleep problems, problems related to lack of appetite, some kind of anxiety symptoms. So there are a whole lot of problems are there. Even eating problems can also be there. So there are a whole range of problems. We can divide in a way that one, there are problems which are severe enough to call as a disorder, and there are some problems which are not so severe, but they are just problem, like, you know, like being anxious, being a sleep problem, which may not amount to a disorder. So what is important that these symptoms are very distressing at times, because these symptoms no one wants to discuss and talk about it, and because there is stigma associated with it. So that is why sometimes small problem can also become a big problem. So that we can discuss what one needs to do, but there are whole range of problems are there, amounting to anxiety, depression, bodily complaints, eating problems, and there are different other problems also, like say for example anxiety, attention problems, attention deficit hyperactivity disorder. There are something known as behavioral problems, conduct problem, oppositional defiant problems. So all these problems can be there,
which are very easy to make a diagnosis. I completely agree with sir, because first we need to understand what is mental health and difference between mental health and mental illness, right? So when we talk about mental health is something we all have. But mental illness is beyond that, where it interferes with our functioning, right? So when we talk about mental health and if it's not going in the right direction, or the children are not able to perceive situation in a right way, in a challenging way, then there are a lot of problems which sir also mentioned, like there would be anxiety issues, there would be concentration problems, there will be attention deficit, there would be disorders related to body image issues where eating disorders come into place, and there will be behavioral issues like ODD and conduct disorders. So, and the to name a lot of, there are many disorders which will confine if these mental health issues arise in future and not being controlled at the right time. तो फ्रेंड्स, आज हमारे शो में हमारे साथ जुड़े हैं SLS DAV पब्लिक स्कूल के बच्चे, और वो हमारे एक्सपर्ट से कुछ क्वेश्चंस पूछेंगे. Can we please have the first question? My question from the panelist is, how do genetics play an important role in mental health illness during childhood? आपका सवाल बहुत अच्छा है, और ये बताना चाहेंगे कि साइकियाट्रिक इलनेसेस जितनी भी होती हैं वो 100% नहीं होती हैं जेनेटिकली, वो कुछ प्रतिशत जो है बढ़ जाता है, कह सकते हैं 5 से 10 गुना ज़्यादा हो सकता है. अगर कोई भी बीमारी है, कोई भी इलनेस है साइकियाट्रिक, अगर 1% होती है तो वो हो सकता है उस व्यक्ति को 10% थोड़ा सा रिस्क बढ़ जाएगा. तो अगर परिवार में किसी को समस्या है तो ये जान लें कि जरूरी नहीं है उसको होगी, लेकिन हाँ कुछ रिस्क जरूर उसमें वो बढ़ सकता है, ये ध्यान में रखें आप. थैंक यू सो मच फॉर द आंसर सर. कैन वी प्लीज हैव द नेक्स्ट क्वेश्चन? कैन मेडिकेशन रियली हेल्प इन इम्प्रूविंग मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर्स एंड प्रॉब्लम्स? मेडिकेशंस डस प्ले अ रोल, बट ऑल्सो लेट मी टेल यू, वेन वी इंटरेक्ट विद चिल्ड्रन इन आर OPD, इन आर क्लिनिक, medicines are given lesser as compared to what we treat for adults, because in children it's important that we need to take into consideration the family, the school environment, their own upbringing, and a lot of role of therapy is there, counseling is there, and different kinds of therapy are there. But also let me tell you that that medicines also play a very major role. Let's say if the problems are something like ADHD, attention deficit hyperactivity disorder, where the problem of attention is there, hyperactivity is there, which is a severe condition, where the medicine has a specific role, and it's very effective also in that condition. If any child, any young person has any depression, which can be life-threatening, which can be serious, so there also medicine does play a role. If an adolescent is there, then one who has bipolar disorder or even serious illness, then medicines also play a major role. But by and large, to answer this point, what I would say that when we talk of the management, then it's a combination of two. That is, we do first we try counseling, therapy, different kinds of therapies are there, like common one what we call is a cognitive behavior therapy, and so on. On top of it, we do give medicine also, but there are a lot of myths and miscommunication about medication. But if they are necessary, then it is to be given. If they are not necessary, then we don't give it. But also there is a common belief that if one it is given, then it has to be given lifelong. That is also a common belief. But also let me tell you, all these medicines are given for short lasting period. If need be, it can be long term. It all depends on person to person, illness to illness. Right sir. So friends, आप हमारे एक्सपर्ट से अपना अगला क्वेश्चन पूछ सकते हैं. My question is, what is the role of therapy in mental health problems? Therapy plays a major role as what we have discussed, और उसमें अलग-अलग किस्म की थेरेपी होती हैं.
बेस्ड ऑन डिफरेंट काइंड्स ऑफ डिसऑर्डर, उसी के हिसाब से थेरेपी को डिवाइड कर, काउंसलिंग थेरेपी, कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी, सपोर्टिव थेरेपी, अलग अलग किस्म की थेरेपी होती हैं और इट डज प्ले अ वेरी वेरी मेजर रोल एंड इट रिक्वायर्स रेगुलर सेशन। व्हेन वी टॉक अबाउट थेरेपी, जब हम ये बात कर रहे हैं तो हमें पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि बच्चे को तकलीफ किस चीज़ की है, उसको क्या कहाँ दिक्कत आ रही है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, अगर मेरे पास बच्चा आ रहा है और वो बोल रहा है कि उसके पास ये नेगेटिव थॉट्स है कि मैं लाइफ में कुछ कर ही नहीं पाऊँगा या मैं कुछ अचीव नहीं कर पाऊँगा, तो ये थॉट्स के लिए वी हैव वन थेरेपी विच इज़ कॉग्निटिव थेरेपी। वी फोकस ऑन द इरेशनल थॉट्स, जहाँ पर बच्चा ये सोच रहा है आई एम गुड फॉर नथिंग, आई एम नॉट वांटेड, या मेरे को वो अटेंशन या वो प्यार नहीं मिल रहा है। सो सच थॉट्स नीड टू बी चैनलाइज्ड इनटू प्रोडक्टिव थॉट्स, रैशनल थॉट्स। तो वो उसके लिए थेरेपीज विल बी वेरी यूजफुल। देन वी हैव बिहेवियरल थेरेपी एज वेल। देर आर मैल अडेप्टिव बिहेवियर, बच्चा को बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है, उस गुस्से में वो ऐसी चीज़ें कर रहा है कि चीज़ें उठा के फेंक रहा है और एक्सट्रीम एक्शंस कर रहा है, देन ऑल्सो बिहेवियरल थेरेपी कैन बी ऑफ यूजफुल देयर। एंड देर आर मेनी टू नेम विच सर हैज ऑल्सो मैंशनड, लाइक फैमिली थेरेपी, देन देर इज काउंसलिंग, देन डायलेक्टल थेरेपी। सो डिपेंडिंग ऑन द प्रॉब्लम एंड द सिवियरिटी ऑफ द सिचुएशन, हम वो थेरेपी यूज करते हैं। कैन वी हैव द नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज? माई क्वेश्चन इज, वट आर द सिम्टम्स ऑफ मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम? इट्स वेरी ईजी टू आइडेंटिफाई। वन इज वट वी से इज चेंज इन बिहेवियर। Let's say if a child is very outgoing, interacting with people, औरों से मिलजुल रहा है, but suddenly has become quiet, चुप चुप बैठ गया है, तो change in behavior overall, so that is one of the important symptom, उसके व्यवहार में बदलाव आना, वो एक बहुत important चीज़ है। उसके अलावा जो हमारी जो फंक्शनिंग है उसमें बदलाव आ जाए, जैसे स्कूल वो जा रहा है रेगुलरली बट सडनली उसे लगता है कि मैं स्कूल में मेरा मन नहीं लग रहा, मैं स्कूल जाना बंद कर दिया है। यहाँ पे मैं ज़रूर बताना चाहूँगा कि डिप्रेशन का वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट सिम्टम इज स्कूल रिफ्यूज़ल, स्कूल का रिफ्यूज़ करना या स्कूल से एक प्रकार का फोबिया होना, तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट सिम्टम है। या नींद जो है कम हो जाए, या नींद रिफ्रेशिंग मॉर्निंग में ना हो, भूख कम हो जाए, मन जो है इमोशनल सिम्टम बहुत इम्पॉर्टेंट है, जैसे जो है मन चिड़चिड़ा होने लगे, ज़्यादातर मन उदास हो जाए, एक प्रकार का डर की भावना हो, डर लगे तो, और पढ़ाई में मन ना लगे, या पढ़ाई के ग्रेड जो है बिना वजह कम हो जाए, या जो खेल कूद है, जो इंटरेक्ट करना है वो नहीं हो रहा है, तो ये अगर उसका हम कह सकते हैं कि या तो उसके बिहेवियर में बदलाव आया है, या इमोशंस में बदलाव है, या उसकी थिंकिंग में बदलाव है। थिंकिंग का मतलब है उसको ऐसे थॉट्स आ रहे हैं, मैं तो जीवन बेकार है, मैं क्यों पढ़ाई कर रहा हूँ, मेरा क्या आगे होगा, वो मुझे नफरत करता है बिना कारण के। अगर ऐसे थॉट्स आएँ तो समझ सकते हैं कि ये सारे सिम्टम्स ऑफ डिफरेंट मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन ये भी बताना ज़रूरी है कि कोई भी सिम्टम का मतलब ये नहीं है कि उसको डिसऑर्डर ही होगा। अगर बहुत लोगों को ये सिम्टम्स होते हैं और बहुत लोगों को हो सकता है कभी ना कभी ये सिम्टम आते हैं, लेकिन आते हैं भी चले जाते हैं, वो हम सब उससे गुजरते हैं। यही फ़र्क होता है मानसिक समस्या में और फिजिकल हेल्थ। फिजिकल जैसे बुखार आया, आपको मालूम है बुखार है, थर्मामीटर में है, उतना रीडिंग आया है, लेकिन मानसिक समस्याओं में ऐसा ऑब्जेक्टिविटी नहीं होती, आते हैं चले जाते हैं। लेकिन अगर ये सिम्टम ज़्यादा दिन तक रहें, जैसे उदासी है, अगर दो हफ्ते से ज़्यादा रहे, उदासी के साथ साथ जो है आपका काम पे मन ना लगे, पढ़ाई में मन ना लगे, या स्कूल जाने में मन ना लगे, या लोगों से मिलने का मन ना लगे, तब हो सकता है कि ये प्रॉब्लम है और उसी वक्त जो है कंसल्ट करना चाहिए। क्योंकि बहुत सारी ऐसी हमारी बिहेवियर की चीज़ें हैं जो हो सकता है कि वो थोड़ी देर के लिए हो। मान लीजिए घर में कोई बीमार हो गया या कोई, तो हो सकता है थोड़ा सा मन उदास हो जाएगा या चिड़चिड़ा भी हो सकता है, लेकिन वो थोड़े वक्त के लिए होता है, उसके बाद जो है आप उससे बाहर आ जाते हैं। लेकिन अगर उससे बाहर नहीं आ रहे और वो ज़्यादा दिन तक रहे तो हो सकता है कि प्रॉब्लम हो और उसके लिए आपको कंसल्ट करना चाहिए। तो ये सब सिम्टम्स हो सकते हैं, और भी बहुत सिम्टम है बट मुख्यतः इस तरह के सिम्टम है। और एक
इम्पॉर्टेंट ये बताना है, इसको हम सीवियर मेंटल डिसऑर्डर कहते हैं, जहाँ पे आपको लगता है कि आपको एक डर रहे हैं, या आप लोगों से मिलना नहीं चाह रहे हैं, या अपने आप से बातें कर रहे हैं, या अपने आप हंस रहे हैं, वो एक सीवियर साइकियाट्रिक डिसऑर्डर्स होते हैं। अगर ऐसा है तो ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए, या अपने आप को हानि पहुँचाने के ख्याल आते हैं, तो ये सब भी बहुत सीवियर सिम्टम्स हैं। अगर ऐसा है आपके आसपास या आपके परिवार में या आपकी क्लास में किसी को भी होता है, तो जरूर उसके लिए कंसल्टेशन की आवश्यकता है। राइट सर, थैंक यू सो मच। सो मैम, अ क्वेश्चन टू यू, हाउ डू स्कूल सपोर्ट स्टूडेंट्स विद मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स? वी एज एन इंस्टीट्यूशन, व्हाट वी आर डूइंग, फर्स्ट आई वुड लाइक टू मेंशन दैट द फर्स्ट थिंग इज प्रोवाइडिंग द साइकोसोशल सर्विसेज टू द स्टूडेंट्स, सो दैट देयर इफ देयर आर एनी साइकोलॉजिकल इशूज और इमोशनल इशूज जिससे बच्चा गुजर रहा है वो एड्रेस हो सकें। देन सेकेंड, पेरेंटल काउंसलिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, वी नीड टू बी इन कॉन्स्टेंट इंटरेक्शन विद पेरेंट्स, उन्हें अवेयरनेस होनी बहुत ज़रूरी है, जिससे अगर उनको बच्चों में कोई फ़र्क नज़र आ रहा है उनके बच्चे में, तो वो फटाफट आइडेंटिफाई करके उसके ऊपर काम कर सकें। देन थर्ड इज़ टीचर्स ट्रेनिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि एक काउंसलर हर जगह नहीं हो सकता, सो टीचर्स विल बी देयर विद द स्टूडेंट्स 50-60 तो उसमें उस बच्चे टीचर को पता होना चाहिए कि उसके बच्चे के कौन से साइंस या सिम्टम्स हैं, उसे आइडेंटिफाई करने चाहिए। देन वन वंडरफुल इनिशिएटिव दैट CBSE हैज़ लॉन्च्ड इज विच इज़ लाइफ स्किल्स, लाइफ स्किल के सेशंस के थ्रू वेयर व्हाट वी डिड वाज विद आर पीयर एजुकेटर प्रोग्राम दैट वी डू, आर पीयर एजुकेटर सेलिब्रेट मेंटल हेल्थ डे वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे, जिसमें डिफरेंट तरीकों से जैसे रोल प्ले से या रैप से या फिर स्पीच से या फिर इंटरेक्शन करके बच्चों के साथ वो मेंटल हेल्थ की इम्पोर्टेंस लार्जर ऑडियंस को पहुंचा रहे हैं। राइट मैम, थैंक यू सो मच। सो सर, माय क्वेश्चन टू यू, हाउ कैन पीपल सपोर्ट पीपल विद मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स? दैट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। इन फैक्ट when we discuss in such forum, we always say that the message is to the public actually, you know? So because they are the one who have to support, because first we have to think that mental health problems are like any other health problem, physical health problem, and when we talk of health, the mental health component is integral part of, you know, the health definition of health, because when we talk of health it means a physical, mental and social well-being. But when we talk of health, mainly it is a physical component which is being stressed on. So mental. So what I am trying to say here is that mental health component is integral part of it. So that way, I think it is very important that everyone need to support them, need to handhold them. If anyone has any problem, then they should link up with the services. In that context, I will just say there is something known as psychological first aid. Like first aid we have when we have injury, what we do? We put a bandage, we put a tincture, so that blood does not come out. So similarly, we have this known as psychological first aid. In this, there are three L's are important. Listen, first is what we call as look to a person. Look, listen and link. So whenever the person has any problem, look at the person, say that, okay, I am there to help you, I am there with you, then listen to a person. Listening is a very, very important thing. And listening does not mean that you need to be a mental health professional, you need to be a psychiatrist or psychologist, counselor. Anyone can do that listening. So that also is a very, very important aspect. We have forgotten the art of listening. But if you listen to anyone, that also will reduce the problem almost completely. That is number three is the link. Like link means that, if you have anyone has a problem, okay, tell them, okay, meet this doctor, go to this hospital, go to this counselor, go to this place, talk to your family member, so that you are linking the services. So just remember these three L's, that is look, listen and link. If anyone has a problem, anyone can support. And please, I think the message is, don't stigmatize the illness. Don't make the person embarrassed in any way, because they are like us only, And if you provide a good support to them, they will be completely well, like us only. So I think the message is very clear. कि हमारा समाज को मैसेज है कि उन सब के साथ कोई भेदभाव नहीं करें, उनके साथ पूरा सपोर्ट दें, उनको पूरा सम्मान दें, लाइक अ डिग्निटी, दैट इज व्हाट इज नीडेड फॉर एनी पर्सन इन द हु हैज एनी प्रॉब्लम्स। राइट सर, थैंक यू सो मच फॉर द आंसर सर। फ्रेंड्स, आपको ये थ्री एल्स याद रखने हैं,
सो सर मैम थैंक यू सो मच फॉर कमिंग टू आवर शो. आपने हमें और हमारे व्यूअर्स को इतनी अच्छी अच्छी बातें बताई, ये 3 L's बताए जो हमें याद रखने हैं. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग टू आवर शो. थैंक यू. थैंक यू. थैंक यू. आज हम अपने शो पे कोई गेस्ट को बुला रहे हैं जो हमें पानी यानी जल के बारे में बताएंगे. पानी से ही है हमारी जिंदगानी. अरे दी ये क्या हो रहा है हमारे शो में और ये कैसी आवाजें आ रही है हमारे शो में. अरे आलिया मौसम बदल रहा है, देख कितने डार्क क्लाउड्स है ना. हाँ आलिया ये क्या हो रहा है, वेदर इतना चेंज क्यों हो रहा है. देख बारिश हो गई. आलिया मुझे तो ठंड लगने लग गई. मुझे भी बहुत ज्यादा ठंड लग रही है. आलिया आलिया मुझे तो बहुत डर लग रहा था, थंडर स्टॉर्म भी आ गया. आलिया क्या करें आज हमारे शो में क्या हो रहा है. आलिया मुझे तो बहुत डर लग रहा है, क्या करें कुछ समझ ही नहीं आ रहा. आज तो बहुत ही अजीब मौसम हो रहा है. अरे ये कौन आ रहा है दी. आलिया मुझे नहीं पता ये कौन है. दी हमारे शो में कौन आ रहा है, आप कौन हो. कौन हो आप हमारे शो में क्या कर रहे हो. बताती हूँ बताती हूँ, पूछो और जानो मैं कौन. हम भी तो वही पूछा, आप कौन हो. हाँ, मैं पीकू आप लोगों की फ्रेंड और मैं एवरी वीक आपके शो में आती रहूंगी. क्यों भाई हमारे शो में क्यों, हमारे शो में आपका क्या काम. अरे आलिया क्या तुम्हें नहीं पता पीकू एक मैस्कॉट है जो पानी को बचाने के अलग अलग तरीके हम सबको बताती है. अच्छा तुम वही पीकू हो जो हमें और हमारे जूनियर फ्रेंड को पानी संचय करना बताओगी. अरे आलिया क्या तुम्हें नहीं पता पानी कितना अनमोल है. हाँ वो तो मुझे पता है. क्या तुम्हें ये भी पता है किस तरह से जल को बर्बाद किया जा रहा है. नहीं वो तो मुझे नहीं पता. हाँ अरे आलिया और संस्कृति दी यही तो मैं आपको और अपने जूनियर फ्रेंड्स को बताने और समझाने एवरी वीक आया करूँगी. किस तरह हमारे जूनियर फ्रेंड्स पानी के टैप मुंह धोते समय या ब्रश करते समय खुला छोड़ देते हैं. किस तरह से हमारे पापा कार को पाइप से धोते हुए पानी को बर्बाद करते हैं. अरे पीकू ये तो तुमने बिल्कुल ठीक कहा, पर तुम हमें ये कैसे समझाओगे ये भी तो बताओ. मैं हर हफ्ते आपके लिए एक स्टोरी लेकर आया करूँगी जिसमें जल को किस तरह से सेव किया जाएगा या जल के स्रोतों को किस तरह से बचाया और नए तरीकों से भूतल में पहुंचाया जाए. यदि हमारी भूतल से सूखी होगी तो पानी कैसे मिलेगा और वर्षा के जल को कैसे संचय किया जाए ये सब आने वाले एपिसोड में बताऊंगी. अरे वाह पीकू तुम बड़ी समझदार हो. यस फ्रेंड्स पानी बचाना हम सबका कर्तव्य है. बचेगा जल तभी तो सुरक्षित रहेगा हमारा कल. जल बचाना है देश को स्वर्ग बनाना है. Water has a power to cleanse and purify. Similarly, meditation can help restore mental balance. जल बहुत important है और हमें water save करना चाहिए, है ना friends? और save water, save time. दी, चलो हमारे जो viewers ने हमें email भेजा उसे पढ़ते हैं. बिल्कुल आलिया, पढ़ते हैं. तो ये email आया है फजीहा गसल की तरफ से. She says, "It was a very nice experience on Just Junior show. We really enjoyed the moment and learned many things from Just Junior team. Thank you so much, इतना प्यारा ईमेल भेजने के लिए. तो फ्रेंड्स आज के प्रोग्राम के लिए बस इतना ही. We will meet you on the same day, same time, next week, only on your favorite show, Just Junior. तो आज के प्रोग्राम के लिए बस इतना ही और आप अपने फीडबैक हमें दे सकते हैं लॉगिन करके ddjustjunior@gmail.com पर. और हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना. Till then, stay safe and outdoor till night time. Bye-bye. Bye.